हेलो एवरीवन। यदि आप बहुत लंबे समय से खांसी से परेशान हैं, आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, आपने काफ़ी मेडिसिन ले चुके हो, काफ़ी एलोपैथिक सिरप पी लिए हैं, फिर भी आपकी खांसी पूरी तरह से ठीक नहीं हो रही है, तो यह होम्योपैथी की एक कफ सिरप है। एसबीएल कंपनी की आती है, स्टोबल कफ सिरप है। ये बहुत अच्छी है, इसे आप पिएंगे तो आपको तुरंत ही आपकी खांसी ठीक हो जाएंगी। इस मेडिसिन के कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। लेना कैसे है इसे? यदि आप एडल्ट है तो आपको इसको 5 ml लेना रहेगा दिन में 3 बार, और यदि चिल्ड्रन के लिए आप यूज़ करना चाहते हैं तो आपको 2.5 ml यूज़ करना रहेगा। 2 से 3 बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यदि बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप इसको 4 बार भी यूज़ कर सकते हैं।